Morning. So, आज कैमरास के बारे में बात करते हैं. So, I have completely moved to Sony ecosystem since last 2 years and have completely stopped buying new cameras since then. उसका भी रीजन है, but last week I was tempted when Blackmagic released its pocket cinema camera 6K. 6K, you heard that right. It just blows my mind. How the heck can we get something like this for just $2,500? That price tag versus the image quality it's absolutely impossible, ridiculous price tag. I mean, for example, this lens of Sony that is 1635 GM f2.8, it cost like $2,500. And the whole cinema camera of Blackmagic, it's total $2,500. Impossible. Crazy. So Blackmagic announced its pocket cinema camera 6K like last week, and literally it has got all the features for which you normally have to spend like 25 to 30 lakhs on a Red or Arri. So this is not a normal camera for everyone. This is a pro cinema grade camera which involves a lot of workflow and heavy rigging again. So this is not your regular Sharma ji ka beta wala camera. To understand cinema cameras, you need to know a lot of things. So you need to understand frame rate, shutter angle, RAW, ProRes, ND filters, log gamma, lenses, focal length, crop factors, dynamic range, dual native ISO, and a lot of things. So the day it came out, I was pretty excited and I almost ordered it from Adorama as they had the stock, but I had to hold my horse because import duty bahut zyada lag raha tha. Maybe मैं मेरा पुराना A7S II बेच दूंगा for 1.3 lakhs and I will go ahead and get the BMP CC 6K from US. So India में BMP CC 6K शायद आएगा 2.2 और 2.3 lakhs के बीच में. So in USA it's around 1.75 lakhs. So 50,000 extra कुछ India में आएगा. So my plan is, normally this has always been my plan, US चले जाता हूँ मैं 3-4 दिन के लिए और मे बी 5 दिन के लिए, एक छोटा रोड ट्रिप भी हो जाएगा. लॉस एंजलिस से मुंबई टिकट विल बी समवेयर अराउंड 55,000. 50,000 इंडिया में एक्स्ट्रा पे करने से अच्छा है मैं यूएसए जाके अपना रोड ट्रिप खत्म करके कैमरा लेके वापस आ जाऊंगा. दैट्स वॉट आई हैव बीन डूइंग सिंस ईयर. सो मे बी दैट्स वॉट वी विल डू, बट फॉर बिफोर दैट वी नीड टू सेल दिस सोनी A7S II 1.3 lakhs इन केस एनीवन नीड्स. लेट मी नो, आई विल जस्ट गो अहेड एंड put this body across this camera and you can get it right at your home. Joking. Anyways, if you need, let me know. Now talking about the features, isme sab kuch hai, sab kuch, jo bhi chahiye. Ha, don't expect DSLR things or mirrorless normal things on a cinema camera. Usme wo sab nahi rehta, jaise autofocus, continuous autofocus, screen, ye sab cinema cameras mein nahi rehta, kyunki usme bahut sara rigging karna padta hai. So if I have to explain you the basic features, मतलब बहुत ज़्यादा आपके दिमाग के ऊपर से नहीं जाना चाहिए, तो अगर मैं आपको बोल सकता हूँ वो जो फीचर्स एक एक करके, तो एक फर्स्ट होगा. सो ये कैमरा है $2,500 एंड इसमें ब्लैक मैजिक डेविनसी रिजोल्व का लाइसेंस भी आता है जो शायद 30,000 ऐप स्टोर पे है. तो $2,500 से और $500 आप डिडक्ट कर दो, क्योंकि ये लाइसेंस अगर आप खरीदते हो तो ₹30,000 लगता है, पर ये ₹30,000 आपको इसमें इंक्लूडिंग आ जाए, तो आपको एक्स्ट्रा लाइसेंस भी खरीदने का जरूरत नहीं है, वहां से आपका कुछ पैसा बच गया. एंड टॉकिंग अबाउट द OS, Blackmagic OS इज द बेस्ट इन द वर्ल्ड. उनके डेवलपर्स को थैंक यू बोलना चाहिए. ये कैनन, सोनी, नाइकॉन, ये सबका OS गटर, जस्ट गटर इन फ्रंट ऑफ Blackmagic OS. Blackmagic का OS सबसे मस्त है. वंस माई कैमरा रीचेस आई विल गो एड एंड शो यू टू ऑल द डिटेल्स, बट OS ऑफ Blackmagic एब्सोल्युटली अमेजिंग. सो इट कम्स विद द Blackmagic DaVinci Resolve लाइसेंस, इट डज 6K 50 FPS B-RAW, दैट इज द वन ऑफ द मेन रीजन व्हाई आई एम गेटिंग दिस कैमरा. देन इट डज अप टू 4K ProRes, अगेन 60 FPS, 120 FPS 2.8K तक करता है. देन इसमें सुपर 35 सेंसर है, 10 बिट डेटा है, 13 स्टॉप्स ऑफ डायनामिक रेंज है, देन XLR इनपुट है ऑडियो के लिए, वो माइक्रो XLR है, तो आपको बड़ा वाला XLR से छोटा वाले के लिए छोटा वाला अडैप्टर खरीदना पड़ेगा, फिर बड़ा वाला 5 इंच का स्क्रीन है, एंड कलर साइंस इज सो गुड एंड ऑन पॉइंट, ऑलमोस्ट लुक्स लाइक ए हॉलीवुड मूवी जस्ट आउट ऑफ द कैमरा. SOOC, जस्ट स्ट्रेट आउट ऑफ द कैमरा, इट ऑलमोस्ट लुक्स लाइक ए हॉलीवुड मूवी. एंड स्किन टोन्स absolutely jabardast. That is one of the main reason why I'm getting it, because Nikon, Sony, Canon, ye sabka skin tone very good. I totally recommend, but if you want to get into the cinema lineup of cameras or lenses, then Blackmagic ka skin tones koi bhi nahi de sakta until unless you are spending like 20-30 lakhs on a Arri or Red. Blackmagic 2 lakh ke andar skin tones aisa jabardast. मतलब दैट इज द ओनली रीजन आई कुड हैव जस्ट वेंट एंड प्लेस्ड द ऑर्डर, बट मैं थोड़ा रुक गया क्योंकि
आराम से यूएस जाके 4-5 दिन रुक के रोड ट्रिप करके कैमरा लेके आएंगे, 50,000 उसमें बचेगा, इंडिया से लेके एक्स्ट्रा 50,000 देके कोई फायदा नहीं है. सो दैट इज ऑल द रीजंस व्हाई आई हैव बीन ट्राइंग टू गेट दिस न्यू कैमरा, बिकॉज आई हैवंट बॉट अ न्यू कैमरा सिंस लास्ट 2 years. सो मे बी आई विल जस्ट गो अहेड एंड गेट दिस कैमरा. एंड द ओनली इशू इज, नो, वी विल बी मेकिंग अ सेपरेट वीडियो अबाउट द रीजंस व्हाई यू शुड नॉट गेट दिस कैमरा. उसके लिए और एक वीडियो बनेगा. अभी आपका मोरल डाउन नहीं कर सकता. इफ समवन इज इनटू सिनेमा एंड वाचिंग दिस वीडियो, उसका मोरल बहुत डाउन हो जाएगा अगर मैं अभी वो सब नेगेटिव पॉइंट्स भी बात करने लगूंगा. एनीवे, सो दैट्स द होल स्टोरी फॉर टुडे. आई एम गेटिंग द न्यू कैमरा, इट्स द ब्लैक मैजिक 6K सिनेमा पॉकेट सिनेमा कैमरा. सो इफ यू हैव गॉट एनी क्वेश्चंस, जस्ट लेट मी नो इन द कमेंट सेक्शन बिलो. स्मैश द सब्सक्राइब बटन यू हैवंट डन इट येट, एंड डोंट फॉरगेट टू क्लिक ऑन द बेल आइकन टू स्टे अपडेटेड. आई विल सी यू इन माय नेक्स्ट वीडियो.